खांसी से परेशान है, खांसी ठीक ही नहीं हो रही है, तो एक बार ये घरेलू उपाय जरूर यूज करके देखें। बहुत ही पुराना दादी नानी का ये घरेलू नुस्खा है, इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा। इसके लिए ले लेना है आपको 4 लौंग और 2 हरी इलायची। लौंग जो है फूल वाली लेनी है, टूटी हुई लौंग नहीं लेनी है। लौंग और इलायची को जला लेना है, इनका कोयला बना लेना है। जब आप इनको मैच करें तो बिल्कुल राख बन जाए, ऐसा आपको इन्हें जलाना है। जलाने के बाद सभी को एक कटोरी में निकाल लेना है और ठंडा होने के बाद 1 चम्मच से मसलते हुए इनका महीन पाउडर बना लेना है और 1 से 2 बूंद डाल देना है अदरक का जूस, और साथ में डाल देंगे 1 चम्मच शहद। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो अदरक का जूस स्किप कर सकते हैं, क्योंकि अदरक का टेस्ट पसंद नहीं आता है बच्चों को। बस ये तैयार हो गया आपका घरेलू नुस्खा। आप इसे तुरंत बनाकर तुरंत सेवन करेंगे, पहले से बनाकर नहीं रखेंगे। यह आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। यह वीडियो बनाने के लिए हमें फॉलो जरूर कर लेना।